नमस्कार दोस्तों, आज आपका इस YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं रंजीत कसोदन आपको ये बताने वाला हूँ कि जो LED बल्ब हम मार्केट से ख़रीदते हैं उसकी वारंटी ख़त्म हो जाने पे उसको हम कैसे रिपेयर करें, उसको हम कैसे लोगों तक पहुँचाएँ बड़े ही आसानी ढंग से, बड़े ही सुचारू रूप से। जिसकी वारंटी ख़त्म हो जाती है उस LED बल्ब को हम कैसे रिपेयर करें। जो कि यहाँ पे आपका ये 100 वाट का बल्ब रखा हुआ है, इसमें कनेक्शन आ रहा है, ये जल रहा है और आपका ये LED बल्ब नहीं जल पा रहा है दोस्तों। तो आज हम आपको बड़े ही सरल ढंग से बताएंगे कि आप अपने घर की LED जो भी ख़राब हो जाती है उसको कैसे रिपेयर करें और कैसे हम अपने घर की बिजली जलाएं और हमारा पुराना बल्ब ख़राब ना हो, मेरा पैसा नुकसान ना हो। जी हाँ दोस्तों, आज ये आपके सामने एक LED बल्ब है 7 वाट का, जो हमने मार्केट से लिया था। उसकी वारंटी ख़त्म हो चुकी है, देख लीजिए आप लोग। और मैं इसे रिपेयर करना चाहता हूँ, फेंकना नहीं चाहता हूँ। तो मैं आप लोगों को आज बताना चाहता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों तक ये बताना चाहता हूँ कि बड़े ही सरल ढंग से हम ये LED बल्ब रिपेयर कर सकते हैं। इसमें आपका कोई ख़र्चा नहीं आने वाला, ख़र्चा मात्र कुछ पैसे का आएगा। ये आप घर बैठे अपने खुद कर सकते हैं। ये जो कि सीरीज होल्डर लगा हुआ है, इसमें आप रिपेयर भी कर सकते हैं। ये आप इसको इस कैप को आप इस स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से खोल सकते हैं यहाँ पे, या आप वैसे ही बलशाली हैं इस कैप को खोल सकते हैं। जी हाँ, इस कैप में लगा हुआ है ये LED बल्ब आपका हो कि कैप अलग हो गया। हम इस LED बल्ब को होल्डर में लगाएंगे। जी सर, हम इसको जानते हैं कि ये LED बल्ब ख़राब है। हम अपना कटर से इसको उठाएंगे, एक LED बल्ब को इसको शार्ट करेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर हम ये सीरीज होल्डर चेक करते हैं, इस सीरीज होल्डर में सप्लाई अगर आ रही है और हमारा बल्ब नहीं जल रहा है दोस्तों, तो हम इसको कटर के माध्यम से यहाँ पे सप्लाई शार्ट करेंगे। अगर सप्लाई हमारी शार्ट होने पे यहाँ पे सप्लाई आ रही है दोस्तों, तो हम एक एक LED बल्ब को बारी बारी चेक करेंगे। जो हमें लगे कि LED बल्ब जो हमारा वीक है, कमज़ोर है, ख़राब है, इसमें छोटी छोटी LED लगी हुई है, इसको हम बारी बारी शार्ट करके जला सकते हैं दोस्तों। हमारा इसमें कोई खर्चा आने वाला नहीं है। जी हाँ दोस्तों, इसको देख सकते हैं आप, बारी बारी LED बल्ब चेक कर सकते हैं। हमें कोई LED बल्ब बाई चांस ब्लैक लगे, काला लगे, तो उसको हम इस कटर के माध्यम से शॉर्ट करके देख सकते हैं। हाँ दोस्तों, ये आपका देख सकते हैं दोस्तों, इसमें एक LED पॉइंट ख़राब होने के कारण ये LED बल्ब नहीं जल पा रहा था, जिसमें हमारा ये LED बल्ब काफ़ी वीक है। और भी कोई LED बल्ब चेक कर लें हम, इसमें चेक करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि एक LED बल्ब शॉर्ट करने पे आपका ये बड़े ही सुचारू ढंग से जल जा रहा है। तो इसमें आपको कोई नेक्स्ट LED चेक करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है इसमें। हाँ दोस्तों, इस LED बल्ब को हम हटा के यहाँ से निकाल के होल्डर से इसी के LED बल्ब को हटा, इसका लेयर जो है वो हटा करके दोस्तों, इसमें हम बड़े ही आसानी ढंग से इसको रिपेयर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये LED बल्ब जो ख़राब हुआ है, अगर आपके पास ब्लोअर गन है तो आप उसको भी निकाल के लगा सकते हैं। नहीं आपके पास ब्लोअर गन है, जी हाँ दोस्तों, तो आप इसको सोल्डिंग आयरन के माध्यम से शॉर्ट भी कर सकते हैं और शॉर्ट करने के बाद भी LED आप जला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ सोल्डिंग आयरन तो आपके पास होगा ही, नहीं होगा तो आप मार्केट से ले सकते हैं दोस्तों। इसमें आप का कोई बहुत खर्चा आने वाला नहीं है। एक LED आप सोल्डिंग आयरन रखिए, कटर रखिए। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो कि आपका ये सीरीज बल्ब होल्डर ऑन है, आप देखना चाहते हैं, आप ये सावधानी बरतिए कि कभी भी आपको LED बल्ब बनाना हो, चेक करना हो, तो आप सीरीज होल्डर में ही लगा के चेक करिए, ताकि आपके घर की लाइट शॉर्ट सर्किट कभी भी ना हो, आपका इससे कभी भी नुकसान कुछ भी ना हो। जो हाँ दोस्तों, हम लोग देखते हैं कि ये हमारा सोल्डिंग आयरन है, जो कि आपका ये LED बल्ब लगा हुआ है। इसको हम प्लग से यहाँ से प्लग निकाल देंगे दोस्तों, ताकि हमारा कोई भी शॉर्ट सर्किट नुकसान ना हो। जी हाँ दोस्तों, हमने जो चेक किया था कि ये आपका एक LED बल्ब लास्ट वाला शॉर्ट था, तो इसको हम बड़े ही आसानी सरल ढंग से शॉर्ट भी कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ से पॉइंट निकाल दें ताकि आपको कोई करंट लगने का कोई डर ना रहे, कोई चांस ना रहे दोस्तों। ये हम जो LED बल्ब शॉर्ट कर दे रहे हैं, ये बड़े ही आपको आसानी ढंग से किसी भी सोल्डिंग आयरन से आप सोल्ड कर सकते हैं। आप मोबाइल रिपेयर करते हैं और कुछ भी रिपेयर करते हो, उस सोल्डिंग आयरन से बड़े ही सुचारू ढंग से आप रिपेयर कर सकते हैं। इसमें आपका कोई खर्चा आने वाला नहीं, ये आपको घर बैठे करना है। हाँ दोस्तों, अब हम इसको लगाएंगे, एक प्लग इसमें लगा देंगे।
दूसरा बल्ब भी लगा देंगे। कभी भी ध्यान रखिएगा, इसको सीरीज में ही बना के लगाइएगा। जी हाँ दोस्तों, ये ले देख लीजिए आपके सामने एलईडी बल्ब रखा हुआ जो कि सही हो गया है। इसको होल्डर से निकाल के आप इसका कैप लगा सकते हैं, जो कि ये पहले की तरह पूर्णतः सही हो चुका है। इसमें आपको दोस्तों कोई खर्चा आने वाला नहीं। हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप देख सकते हैं कि एलईडी बल्ब चल गई है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपने चैनल्स को अभी लाइक नहीं किया हो तो आप लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मैं आपके आगे अगला वीडियो लाने में समर्थ रहूं। और मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों कि आपका ये जो कटर से शॉर्ट करने पे अगर एलईडी बल्ब नहीं यहाँ पे शॉर्ट सर्किट बताता है तो आप इसको अंदर से खोल के किट भी रिपेयर कर सकते हैं, जो कि हमारे अगली वीडियो में दिखाया जाएगा दोस्तों। इसी के साथ हमारा यूट्यूब चैनल आपको ये बहुत बहुत बधाई देता है दोस्तों। आपके घर में उजाला रहेगा, आप घर में बिजली रहेगी, आप बहुत ही अच्छे ढंग से कर पाएंगे सब कुछ। ये आप देख लीजिए आपके सामने एलईडी बल्ब जलता हुआ, ना कि कोई खर्चा हुआ मार्केट से, आपका 100 रुपये बच गया दोस्तों। हाँ, इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से। जी दोस्तों, नमस्कार।